मान लीजिए आज आप बहुत मोटिवेट हैं, आपको टीचर ने खूब मोटिवेशन दिया है, आपने 20 मोटिवेशनल वीडियोस देख लिए हैं और आप घर बैठ के सोचे कि आज तो मैं एक बार बैठ के 15 घंटा पढ़ूंगा। आपने फोन में टाइमर लगा दिया है, टाइमर चल रहा है टिक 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 और आप पढ़ाई कर रहे हैं खूब कि आज तो पूरा जितना ही बैकलॉग है सब कंप्लीट करेंगे, एग्जाम भी नजदीक आ रहा है। तभी तभी एक घटना घट जाती है। जिस फोन पे आपका टाइमर चल रहा है उस फोन में आपकी सुंदर कन्या का मैसेज आता है, हाय। हाय में भी एक आई नहीं है, दो आई नहीं है, 4 आई है और एक स्माइलिंग इमोजी भी है। अब आप क्या करेंगे? आप तो भाई पूरा खुश, यस। लेकिन बेटा, पिताजी का पैसा लग गया है, आपका करियर दांव पे है और नीट एग्जाम में थोड़ा ही समय बचा हुआ है। तो आप क्या करें बताइए, सोचिए। देखिए भैया, मेरे हिसाब से बेस्ट सोल्यूशन ये है कि पहले भी आपने मैसेज किया था, कोई रिप्लाई नहीं आया था, तो अभी आप क्या करिए, फोन उठाइए, उसमें लिखिए, हाय दीदी, थैंक यू फॉर योर कंसर्न, हम ठीक है। वापस से टाइमर ऑन करिए और पढ़ाई करने में वापस से जुट जाइए, क्योंकि हैशटैग बुलाती है पर जाने का नहीं। जाइए, पढ़ते रहिए, फोड़ते रहिए। ऑल द बेस्ट।